मम्मी, आज स्कूल के लिए मैं वॉल्केनो बना रहा हूँ। रियल वाला, साइंस का सबसे बेस्ट प्रोजेक्ट। देखो चिंटू का जादू। थोड़ा सा बेकिंग सोडा, बहुत सा विनेगर और एक बड़ा सा रिएक्शन। ये वॉल्केनो बहुत बड़ा होगा। Add the baking soda. Now pour the vinegar. वाह, देखो कितना फोम। अरे वाह, बहुत बड़ा हो रहा है। ओए, ये तो रुक नहीं रहा। मम्मी के किचन में सुनामी आ गया। अरे ओए, ये वॉल्केनो नहीं बॉम्ब है, बचाओ, किचन दब गया। मेरा वॉल्केनो, मेरा प्रोजेक्ट दोनों बर्बाद हो गए। चिंटू, ये क्या किया तूने? मम्मी, साइंस हो गया ना। For more videos, kindly follow us, MR Evolved.